अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि सब भाइयों को पता है, हम आपसे टाइपिंग से रिलेटेड और जॉब से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो शेयर कर चुके हैं। आज भी हम टाइपिंग से रिलेटेड आपको वीडियो शेयर करेंगे और हम आपको आज ब्रीफ करेंगे कि जी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में रिसेंटली पोस्ट आई और सब असिस्टेंट के टेस्ट पे उस पर क्या क्या क्वालिफाई होगा। तो सबसे पहले हम इलेक्शन कमीशन ऑफ सब असिस्टेंट के टेस्ट की तरफ चलते हैं। तो उसके लिए जो है डायरेक्ट टाइपिंग टेस्ट होता है सब असिस्टेंट के लिए। सब असिस्टेंट की पोस्ट के लिए उसके लिए किसी किस्म का कोई भी MCQs के टेस्ट नहीं होते, जनरल नॉलेज का टेस्ट नहीं होता। उसके लिए जब आप सब असिस्टेंट के लिए टाइपिंग का टेस्ट क्लियर करते हैं तो आप एक प्रोफिशिएंसी टेस्ट के लिए आप क्वालिफाई करते हैं। तो उस प्रोफिशिएंसी टेस्ट में क्या होता है, आपके लिए MS वर्ड, एक्सेल और मेल का टेस्ट होता है जिसके ब्याह पे आपको इंटरव्यू लेटर इशू किए जाते हैं। तो आज हम आपको जो है टाइपिंग की टिप्स भी देंगे और टाइपिंग टेस्ट करके भी दिखाएंगे कि आप जो अपनी टाइपिंग स्पीड को किस तरह इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो इससे पहले भी मैं आपसे ये 10 फास्ट फिंगर की वेबसाइट काफ़ी वीडियोज़ में शेयर कर चुका हूँ। तो जिस पे हम डेली न्यू लेसन्स आते हैं। जब न्यू लेसन्स आते हैं तो टाइपिंग स्पीड जो इंक्रीज़ होती है, क्योंकि न्यू न्यू वर्ड्स आते हैं। जब आप एक ही लेसन में बार बार करते हैं तो आपकी टाइपिंग स्पीड जो है एक जगह पर स्टिल हो जाती है। तो इसीलिए आज हम आपको देखें, इनमें से जो है डेली न्यू न्यू वर्ड्स आते हैं। जब हम आपको इसमें एक लेसन में टाइपिंग करके दिखाएंगे और अब हम आपको बताएंगे कि आप अपनी टाइपिंग स्पीड को जो है किस तरह इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने जो कीबोर्ड को फिंगर्स को ढीला नहीं छोड़ना। आपने फिंगर्स को बिल्कुल कीबोर्ड के ऊपर आके, ताकि आप जो है आपकी फिंगर जो है कीबोर्ड पे आराम से ग्रोथ कर सकें।